नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग दोनों कुर्तीस के कॉम्बो का। तो चलो खोल के देखते हैं अंदर कैसे आई ये दो कुर्तियाँ, कैसा कॉम्बिनेशन है। देखिए जो कलर है कॉम्बिनेशन है, एक पर्पल और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन है, दूसरा ग्रीन और ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन है। पहले हम ग्रीन कुर्ती को खोल के देखेंगे कैसे निकलती है अंदर से। प्यारी कुर्ती है, ये अमेरिकन ग्रीन कलर की कुर्ती को क्लॉथ खोल दिया है। हाफ स्लीव्स आती है, इसकी प्लेन है पूरी तरह से। पूरा फैला के हम देखते हैं कैसा है। देखिए कितना प्यारा कलर लग रहा है। कलर है, ब्लैक कलर भी बोल सकते हैं हम। साइज है इसकी, बहुत ही सुंदर है कुर्ती, दिखने में अच्छा लग रहा है। अब हम देखेंगे दूसरी वाली कुर्ती। दूसरी वाली का कलर है, खोल के देखते हैं। रानी कलर और वायलेट का कलर है, पर्पल और ब्लैक कॉम्बिनेशन भी बोल सकते हैं आप। देखते हैं हम अभी ये कैसा दिखता है। देखिए ये कुर्ती भी बहुत प्यारी है, इसकी भी हाफ है। इसका भी कॉम्बिनेशन सेम उसी टाइप का है, ब्लैक और इसके लिए बहुत ही सुंदर और अच्छा में भी है। कपड़ा भी बहुत प्यारी लग रही है, कलर भी बहुत कॉम्बिनेशन कलर है, क्लॉथ भी अच्छा है और अमेरिकन प्रिंट टाइप का क्लॉथ है इसका। देखने में भी बहुत अच्छा, कपड़ा बहुत अच्छा है। इसे इस्त्री वगैरह ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कभी कभी हम इस्त्री ना भी करें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। धन्यवाद। शेयर करना मत भूलिए।